मित्रों, अगर बहुत भयंकर खांसी आ रही है, जिसे कुक्कर खांसी बोलते हैं, जो कुत्ता की तरह होती है, कुत्ता जैसा खांसता है ना, इसलिए उसको कुक्कर खांसी बोलते हैं, भयंकर खांसी को। और कफ भी बहुत आ रहा हो तो एक साथ मैं दो का उपाय बताने जा रहा हूँ। एक तो भयंकर खांसी का, और जिसमें आ रहा हो बहुत सारा कफ, तो उसका सीधा साधा सरल उपाय बताने जा रहा हूँ। आप इसको एक दिन में 1 या 2 बार अगर करेंगे तो 1-2 दिन के अंदर ही भयंकर से भयंकर खांसी और कफ का आना बंद हो जाएगा। तो इसमें क्या क्या लेना है मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो मित्रों, हमने ये जिंजर लिया है और जिंजर का इस तरह से कूट के, खरल में कूट के या कैसे भी आप ये 6 ml रस निकाल लें। मैंने 6 ml निकाल लिया है और इसके साथ में मिलानी है आपको। देखिए, ये हल्दी है पिसी हुई, और 1 चुटकी, 2 चुटकी, और ये 3 चुटकी। बस इतना ही आपको मिलाना है। 3 चुटकी के बराबर इसको हल्दी को मिलाना है। और ये है नमक, ये है सेंधा नमक, सेंधव नमक, जो व्रत में खाया जाता है। तो उसको मैंने पीस के रखा है। इसको लगभग आप 1 ग्राम ले लें। ये 1 ग्राम के करीब होगा। मैं इसको इसमें डाल रहा हूँ। और ये है शहद, हनी, जो आप किसी भी फार्मेसी का, कंपनी का ले सकते हैं। और ये डालना है हमको 6 ml। तो 6 ml हमने ये हो गया 6 ml। ये 6 ml हमने शहद भी डाल लिया, मधु, और अब मिलाएंगे, इसको आपस में मिला लेंगे। इसको मिलाकर, जिसको भयंकर से भयंकर खांसी आ रही है और जिसको कफ भी आ रहा है, उसको ये पिला दें। और एक दिन में इस तरह से 2 बार भी कर सकते हैं और 3 बार भी कर सकते हैं। तो इसके 1 दिन, 2 दिन और मैक्सिमम 3 दिन के प्रयोग से भयंकर खांसी और जो कफ आ रहा है आना बंद हो जाएगा। तो एक बार मैं बता दूं कि इसमें क्या क्या लेना है। ये जिंजर है, अदरक का पीस लें। इसमें 6 ml रस निकाल कर रख दिया, 6 ml शहद मिला लिया, 1 ग्राम सेंधव नमक मिलाया, और 3 चुटकी ये पिसी हुई हल्दी, तीनों को मिला लिया। और इसको इस तरह से रोगी को पिला दो। ये 10 मिनट के अंदर भयंकर से भयंकर खांसी और कफ आना बंद हो जाएगा। ये आपको कम से कम 3 दिन करना है। अगर ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।